हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रियंका काका। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना। ओके, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दो। ओके, आज हम बनाएंगे गंठोला पिपरामुड़। ये है गंठोला का पाउडर है और इसको पिपरामुड़ भी बोलते हैं। ओके, आज हम इसका काढ़ा बनाएंगे। जो कफ होता है, कोल्ड होता है, सर्दी, उधरस या एसिडिटी, गैस जो भी होता है, इसके लिए हम ये काढ़ा पी सकते हैं और ये काढ़े से आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा। आप भी ऐसे काढ़ा अपने घर बनाइए और सबको पिलाइए। 10 मिनट। ओके, और ये 10 मिनट में ही बन जाता है, 5-7 मिनट में ही बन जाता है। और फ्रेंड्स, ये जब किसी की डिलीवरी होती है ना, उसके बाद भी हम ये काढ़ा ना पी सकते हैं। तो जब भी डिलीवरी होती है तो बहुत सारी दिक्कतें आती है, तो इसमें ये रिलीफ का काम करता है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप देख लो एक बार और फिर आप भी कहेंगे कि ये रेसिपी से हमारा जुकाम और दर्द वो सब गायब हो गया। शरीर बढ़ता नहीं है, वजन नहीं। और ये रेसिपी से हमारा वेट लॉस भी होता है। इसके अंदर हम गुड़ डालेंगे फ्रेंड्स, पर आप चाहे तो कम गुड़ डालो, इससे हमारा शरीर भी मतलब हमारा वेट लॉस भी अच्छे से होगा। ओके फ्रेंड्स, अब हम इसके अंदर ये हमने 1 बाउल पानी डाल दिया है। ओके फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स देखो, ये हमारा पानी अभी थोड़ा उबल चुका है। अब हम इसके अंदर ये गंठोला पिपरामुड़ का पाउडर डालेंगे। ओके फ्रेंड्स, फिर हम इसको चलाते रहेंगे अच्छे से। इसको अभी हमें चलाते रहना है। और अब हम ये गुड़ डाल रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, और ये कितनी जल्दी बन जाता है ना, वो आप देखो 5 मिनट में ही बन जाता है, 5-7 मिनट में ही। पर इसको अच्छे से हमें पकाना है। ये अच्छे से मतलब उबल जाएगा, तभी ये अच्छा, इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा और पीने में भी हमें अच्छा लगेगा। और फ्रेंड्स, आप भी ये बताओगे ये काढ़ा बना के, फिर मुझे कमेंट करना कि ये काढ़ा आपको कैसा लगा, क्योंकि हमारे वहाँ ये काढ़ा बहुत बनाते हैं और ये सर्दी ज़ुकाम के लिए तो बहुत असरदार है। और इसको ऐसे ऐसे हिलाते रहना, ये चिपक ना जाए इसके लिए। और देखो फ्रेंड्स, इसके अंदर हम ये 1 चमची घी डाल रहे हैं। ओके, घी हमने इसलिए डाला है क्योंकि आप भी जब पियोगे ना, तब आप भी बताओगे मुझे कि ये घी आपको इसके अंदर टेस्ट में कैसा लगा। ये पिपरामुड़ और गंठोला के अंदर ये थोड़ा सा हम घी डालेंगे ना, तभी इसका टेस्ट अच्छा रहेगा। ओके, ये घी इसलिए डाले जाता है क्योंकि इससे जो भी हमारा, आपको बहुत सर्दी है तो आप थोड़ा कम घी डालो, वरना ये जो भी प्रेगनेंसी लेडी होती है उसको ये घी की ज़रूरत होती है, मतलब उसकी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तो फ्रेंड्स, प्लीज़ आप इसके अंदर ज़्यादा भी घी डाल सकते हो और कम भी डाल सकते हो, वो अपने हिसाब से है। ओके, हमने आधी स्पून डाली है, आप अपने हिसाब से डाल सकते हो। और आप ही भी ये गाढ़ा बनाओ और सबको पिलाओ और फिर मुझे बताओ कि मेरी रेसिपी से आपको अच्छे व्यू आएंगे। और आप सब आपके घर में यही बोलेंगे कि ये हर रोज़ हमें पीना है, मतलब ये विंटर में तो हर रोज़ हमारे घर बनता है। सो आप भी अपने घर विंटर में हर रोज़ बनाओ और सबको पिलाओ। फिर आपके भी रिव्यू अच्छे आएंगे ना, तभी मुझे बताना कि ये रेसिपी कैसी है। देखो फ्रेंड्स, ये हमने सर्व कर दिया है। ओके, देखो फ्रेंड्स, ये हमारा काढ़ा कितना अच्छा बना है ना। देखो, इसमें ऊपर घी दिखता है ना, ये बहुत पीने में भी बहुत अच्छा लगता है और इसके सर्दी ज़ुकाम वो सब चला जाता है। तो फ्रेंड्स, आप भी अपने घर ऐसा काढ़ा बनाओ और सबको पिलाओ। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना, तभी मैं आपको नई नई अच्छी अच्छी रेसिपी बताऊंगी।